दोस्तों गड्डी है महिंद्रा दी पिकअप साइड कमानी वाली सिंगल बैरिंग वाला हिस्सा है तो दोस्तों एक्सल दा बैरिंग जाम हो गया यानी कि सीज मार गया। धक्का इहदे नाल कीता सी पर इहने धक्का जरिया नहीं। हुण तरीका वरतदे आ दूसरा, निकलना इहनूं पैना ही है, चाहे धक्के नाल चाहे प्यार नाल। ते धक्के तो उपर धक्का कीता है दोस्तों, बैरिंग नूं लाल कर लेना है, अग नाल लालो लाल। निकलना इहनूं दोस्तों पैना है, चाहे प्यार नाल निकले या धक्के नाल निकले। ते प्यार नाल ये मन्निया नहीं ते दोस्तों लाल करके ते आ पहली सट मारी है, नहीं निकलिया ते हो गया। दोस्तों धक्का करना पिया, प्यार नाल ये मन्निया नहीं।